समस्त मोर नमस्कार। मोर चैनल को सब्सक्राइब करंतु, पाखे था बेल आइकन को प्रेस करंतु। जहाँ भी मो नुआ वीडियो अपलोड करी आप सर्वप्रथम देखिपारे। है मोर निज फार्म जो थे कि 29 टी छेली अच्छा 36 टी ब्लैक बेंगल और गोटे सिरोही ब्रिडर। छेली आप देखुं सिरोही और बारबरी क्रॉस। ये दुईटा मुझे 2 मास तले आनी अन्य छेली देखु। खरा दिन स्टार्ट हो चरिया पत्र नहीं निज फार्म छेली केमती स्वास्थ्य रखी हम से बेसी ध्यान देवा पड़ू। खरा दिन आ गए बड़ प्रोब्लेम जहाँ कि कुकुर बाहर बुलुए कुकुर मैंने मारिपारे जदि न जगे से सका चोकड़ कुंडा मिसेगी दिया सका सका तापर 11 ରୁ 12ଟା भितर नड़ा कटा चोकड़ कुंडा मिक्सचर ये सब मिसा जाएगी आमर बादाम पिड़िया तापर गुड़ लुण ये मिक्सटा प्रस्तुत कर सकाल सकाल दि जाऊँगी। सकाल माने 11 ରୁ 12ଟା भितर जहाँ भी बढ़ला गाई खाऊ गाईटी मोर गाई रखार कारण है जहाँ भी बड़का बड़क रहीटा खाईदेव। जो कुकुड़ा अच्छा कहीं छेली खाने कुकुड़ा आवश्यक टिंक हो कि पोकजोक हो से खाई सफा करदे। जहाँ भी दाना फाना पड़ी तले सी खाई सफा करदे आ जहाँ बड़ी थी गाई खाईदे। गाईर रक्षार फायदा है गाई क्षीर दूसरी क्षीर बिक्री हो देखु। बर्तमान आकाशिया गचर पत्र जहाँकि जो नड़ा मिक्सचर तापर पानी दे सारा पर मानक 1 ରୁ 1:30 भितर दि जाऊँ। तापर 4टारे मानक छड़ा जा बाहर से चरकी 4-5ଟା 6टा पलि आस। ये नीतिदिन रूटीन तो आप मिक्स जो मुझे बर्तमान कहली नड़ा मिक्स से केमती प्रस्तुत हम पर वीडियो में आपको कहबी देखु। पाखापाखि 10 मास छुआटे पाखे 28 ରୁ 30 केजी भीतर रहा। बर्तमान आपको क्रॉसिंग कराए क्या सहित कहीं फार्म जो अच्छा माई छेली पाखापाखि समस्ते प्रेग्नेंट अच्छा पाखापाखि 10 ରୁ 12 जन प्रेग्नेंट अच्छा देखु। गोटे छेली गोटे तो बहुत शोचती से क्रॉस है फेज रे क्रॉस हम ठीक अच्छे। वीडियो टी भल लगे लाइक करूँ।
और शेयर मध्य करंतु। धन्यवाद रखुଛି।